क्या तुम जानते हो तुम्हें हिचकी क्यों आती है? इसके पीछे तुम्हारा दिमाग है। हिचकी आना कोई बीमारी नहीं, ये तुम्हारा दिमाग का एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है। जब तुम बहुत जल्दी खाना खाते हो या बहुत जल्दी कोई कोल्ड ड्रिंक पीते हो तो तुम्हारा पेट यानी स्टमक की मसल खींच जाती है। तुम्हारा दिमाग इस खिंचाव को ठीक करने के लिए पेट की मसल को बार बार जोर से धक्का देता है, जिसे वो हिक की आवाज़ आती है। तो अगले बार हिचकी आए तो समझ जाना कि तुम्हारा दिमाग तुम्हें प्रोटेक्ट कर रहा है। ऐसे और अमेजिंग बैड इफेक्ट्स लिए सब्सक्राइब करो।